हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गौरव और बारिश हमें जिंदगी देती है। पृथ्वी में आप जो भी देख सकते हो, पेड़, पौधे, जंगल, जानवर और यहाँ तक कि हम इंसान भी, सभी इस बारिश की देन है। आप में से काफी लोग ये कहेंगे भी कि उनका सबसे पसंदीदा मौसम बारिश का ही मौसम है। हर चीज कितनी जिंदा और ताजगी से भरी लगती है, पर कभी कभार यही बारिश रुकने का नाम ही नहीं लेती। लगातार दिनों रात बस बरसती रहेगी और ऐसे में आपके मन में ये ख्याल एक न एक बार जरूर आया होगा कि यार ये बादल में आखिर कितना पानी भरा हुआ है, खत्म क्यों नहीं होता। खत्म होगा, मगर एक साथ नहीं। पर क्या अगर एक ही साथ ऐसा हो सकता तो? मेरा मतलब है कि यही अनगिनत पानी के बूंदें अगर एक ही बड़े विशाल से पानी के बूंद में तब्दील हो जाएं और एक ही साथ नीचे गिर जाएं, तो आखिर होगा क्या? अब ये थोड़ा साइ-फाई सा लगता है, मगर फिर भी हम तो साइंस के दीवाने हैं और ऐसे ही अटपटे सवालों के जवाब ढूंढ निकालना हमारी प्यास बुझाता है। तो इसीलिए फ्रेंड्स, बने रहिए अंत तक और आज इस वीडियो में हम बिल्कुल इसी सवाल का जवाब ढूंढेंगे। तो जैसा कि आपने हमारे लाइटनिंग वाले वीडियो में जाना था कि बादल हवा में नमी के घने संगठन होते हैं, मतलब जहां पर हवा में सबसे ज्यादा नमी होती है वहीं पर बादलों का जन्म होता है। मजे की बात तो ये है कि पृथ्वी की सतह से एक एयर कॉलम में इतनी नमी होती है कि अगर हम उसे कंडेंस यानी बर्फ के रूप में जमा दे तो उस कॉलम में जमे हुए पानी का थिकनेस 6 सेंटीमीटर तक होगा। यानी अगर बादल का साइज 100 किलोमीटर बाय 100 किलोमीटर है और उसे हम अब पानी के रूप में कंडेंस करते हैं तो उससे हमें इतना पानी मिलेगा जिसका वजन 600 मिलियन टन होगा, यानी कि 60 करोड़ टन, जो पूरे मानव जाति का टोटल वेट है। पर जब बारिश होती है तो बादलों की पूरी नमी एक साथ कंडेंस होके पानी में कन्वर्ट नहीं होती। सिर्फ कुछ ही पार्ट्स होते हैं जो कि बारिश के बूंदों के रूप में अलग अलग जगहों पर गिरते हैं। बट चलिए इमेजिन करते हैं उस आंधी के कारण एक 100 बाय 100 किलोमीटर के बादल की पूरी नमी एक ही साथ पानी में कंडेंस होने लगती है। जब ऐसा होगा तो पूरा का पूरा बादल ही पानी का एक विशाल बूंद बन जाएगा। ये बूंद का निचला हिस्सा बल्ज होने लगेगा, यानी बाहर की ओर निकलने लगेगा। शुरुआत में हमें कुछ भी अलग दिखाई या महसूस नहीं होगा, लगेगा कि सब कुछ ठीक ही तो है। पर कुछ ही समय में आसमान में धीरे धीरे एक गोल आकार की चीज दिखाई देने लगेगी, बिल्कुल किसी एलियन शिप की तरह, जो धीरे धीरे बड़ी होते नजर आएगी। आकार में बढ़ते चले जाने के बाद अंत में वो इतनी बड़ी हो जाएगी कि ग्रेविटी के कारण वो अपने आप को आसमान में और नहीं संभाल पाएगी और जमीन की ओर बढ़ने लगेगी। शुरुआत में तो वो 90 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से नीचे की ओर बढ़ेगी, जो कुछ ही पलों में 200 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से ग्रेविटी द्वारा एक्सेलरेट होने लगेगी। पर जैसे ही पूरे बादल का पानी कंडेंस हो चुका होगा, वो 450 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार हासिल कर चुकी होगी, यानी 1620 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार, जिस स्पीड से पृथ्वी घूमती है। अब वो विशालकाय बूंद काफी गति से पृथ्वी की ओर आ रहा होगा, इसीलिए उसके अद्भुत मास के वजह से वो जमीन से टकराने के कुछ ही समय पहले पृथ्वी के एटमॉस्फेयर के साथ फ्रिक्शन के कारण गर्म होने लगेगा, जैसे एक एस्टेरॉइड यानी उल्कापिंड। और जैसे ही इस विशाल से बादल की पृथ्वी के सतह से टक्कर होगी, हवा इतनी गर्म हो चुकी होगी कि आसपास की सूखी हुई लकड़ियां या घास और इवन पेड़ पौधों में आग की चिंगारी उत्पन्न कर देगी। पर ये आग का अस्तित्व कुछ ही माइक्रोसेकंड से ज्यादा नहीं रह पाएगा, क्योंकि उसके तुरंत बाद उस विशालकाय बूंद में भरे ठंडे पानी की बौछार इस अग्नि को बुझा देगी। पर ये तो सिर्फ शुरुआत ही होगा आने वाले एक बड़े कहर का। इस वक्त जो उस विशाल से बूंद से बहता पानी होगा, वो इम्पैक्ट साइट से करीब 2000 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर की तरफ फ्लो होगा। कंपैरिजन के तौर पे सुनामी की लहरें सिर्फ 800 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बहती है और यहाँ दुगने से भी ज्यादा प्रभाव से पानी तबाही मचाने निकल चुका होगा। अब आप इमेजिन कर सकते हो इस प्रभाव से अगर पानी तबाही की ओर बढ़े, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और दूसरे इंसानी स्ट्रक्चरों का नष्ट होना तो तय है, पर कितनी दूर तक ये तबाही मचाएगा? कैलकुलेशंस के अनुसार इस फोर्स और रफ्तार से बहता पानी एटलीस्ट 20 से 25 किलोमीटर के दायरे तक सभी ऊंची चीजों को जमीन पर ला गिरा देगा। इसमें फिर चाहे हो पेड़, बिल्डिंग्स, टावर्स और इवन किले।
किलोमीटर बाद किलोमीटर ये तबाही की लहर आगे बढ़ती रहेगी और रास्ते में आती हर एक चीज को नष्ट करते रहेगी। 25 किलोमीटर के बाद ये दूसरे और दूर के जगहों में भारी बाढ़ ला देगी। यहाँ पर किसी बादल फटने की तरह हालत हो गई होगी या फिर अचानक से जैसे कोई बांध टूट गया और चारों ओर पानी फैल गया। इस नुकसान से उभर आ पाने के लिए कई महीनों का समय और करोड़ों रुपए लग जाएंगे। अब फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि क्या होगा अगर कोई इंसान इस घटना के दौरान उस विशाल से पानी के बूंद के एकदम बीचों बीच हो। जब वो बूंद जमीन से टकराए तो इस केस में आपको टकराने से पहले कुछ नहीं पता चलेगा, सब कुछ अंधेरा सा लगेगा। फिर जैसे ही वो बूंद नीचे जमीन से टकराने वाला होगा, एक विशाल से शॉक वेव का जन्म होगा। वो बूंद पर प्रभाव डालते एयर रेजिस्टेंस के वजह से ये शॉक वेव एक झटके में आपके कान ही फाड़ देगा अगर आप खुले मैदान में हो तो। और फिर एक और झटके में इतना सारा पानी आपके आसपास आ जाएगा कि आप अपनी नींद से ही उठ जाओगे। पर ये पानी ऐसा नहीं होगा कि आप तैर के निकल जाओगे। इस पानी में होगा इतना प्रेशर जो 11 किलोमीटर गहरे मरियाना ट्रेंच को भी पीछे छोड़ दे। एक ही झटके में आपके फेफड़े फाड़ देगा और आपका पूरा शरीर इम्प्लोड हो जाएगा, यानी एक तरह से आप क्रश ही हो जाओगे इतने प्रेशर के दबाव में। और फिर काम खत्म करके यही पानी साइडवेज बहने लगेगा अद्भुत रफ्तार में तबाही के ओर। सो फ्रेंड्स, जैसे आपने देखा, अच्छा तो नहीं होगा। मगर खुशी की बात तो यह है कि ऐसा होना एक साथ एक तरह से असंभव है। बट अगर कोई क्लाउड बर्स्ट भी इसके 10% प्रभाव से हो सका तो उससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि कितना घातक होगा। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आपको ये पसंद आया और उससे नया कुछ जरूर सीखने मिला। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिए और ऐसे ही साइंस वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना मत भूलिए। और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा ऐसे ही किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए। जय हिंद।